रसूल के गुलाम ने पढ़े दुरूद आप पर मिली समाई सी फिदा हो के दिन पर है तल में जाए जो उसके वास्ते नहीं जो उसके वास्ते नहीं वो जिंदगी फजूल है गुलाम ये रसूल में मौत भी अबूल है गुलाम है गुलाम है रसूल के गुलाम है गुलाम है गुलाम है, उलाम है, उलाम है। रसूल के गुलाम है धला है उसके बंग जो एक बार उसे गुलाम उसका हो गया वो ऐसा खुश बयान है वो ऐसा खुश असूल है गुलामी ये रसूल में मौत भी कबूल है गुलाम है गुलाम है रसूल के गुलाम है आखिर में सब मिलकर कह दीजिए गुलाम है, है गुलाम है गुलाम है गुलाम है रसूल के गुलाम है नात रसूल कबूल पेश कर रहे थे मुल्क पाकिस्तान के नाम पर नारफान हसन अफजाल सदीक़ी साहब जो कि मोहतरम अफजाल सदीक़ी साहब के फ़र्जंद हैं अल्लाह जुदाय खैर फ़रमाए इसी दौरान कौमी कॉन्फ्रेंस के मेहमान बने इस्लामी जमी तलबा पाकिस्तान के मरकजी महतम मोहतरम असद अली साहब एक बड़े वफद और काफले के साथ वो इस महसिल में शरीक हुए हम उन्हें खुश आमदीद कहते हैं इसी तरह पंजाब यूनिवर्सिटी से इस्लामी जमी तलबा का एक वफद आया हम उन्हें भी खुश आमदीद कहते हैं मोहतरम मैं आप आगे खिताब की दावत देने जा रहा हूँ पाकिस्तान की पार्लियामेंट में एक दबंग आवाज़ तोाना आवाज़ मेरी मुराद मोहतरम जनाब मौलाना अब्दुल अकबर चतराली साहब जिन्होंने न ना सिर्फ नामो सर सालब के हवाले से बल्कि नामो साहबा के हवाले से जो तारीख़ी बिल पेश किया और कारनामा पर अंजाम दिया अल्लाह ताली ने अजरेजी मदा फरमाए आपसे मुखात होने जा रहे हैं सबी इसमली मोहतरम जनाब मौलाना अब्दुल अकबर चतराली साहब السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه والذين آمنوا معه أشداء على الكفار رحماء بينهم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كما صليت تعالى هو حلقي يا رام تو نرم رزم حق काजिल अहतराम वाजिबालहतराम सदर मजलिस शेखुल्न बलहदीस हजरत मौलाना अब्दुलमालिकाब अहमद बरकत शेखुल्क्र मुफी मोहम्मद इम्तियाज़ साहिब कारी वक़ार अहमद साहिब ख़तीब जाम मस्जिद इमाम जाम मस्जिद मनसूरा स्टेज में बैठे हुए मेरे इंतहा काबिल एहतराम अकाबरीन और यहाँ मौजूद मेरे बुज़ुर्गों बइों आज हम ख़म नबूवत के मसले पर जो सिर्फ़ हमारा अकीदा ही नहीं बल्कि ईमान का एक हिस्सा है जो सिर्फ़ इसी बुनियाद पर हम जमा हुए हैं कि अल्लाह तबारक व ताली ने हज़रत महमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी कहा है इसी वजह से जमा हुए हैं कि रसूल अक्रम सल ने इरशाद फरमाया ला बादी मेरे बाद कोई नबी आने वाला नहीं मेरे बुजुर्गों यही बात आईने पाकिस्तान का हिस्सा है यही बात आईने पाकिस्तान का आर्टिकल है लेकिन अफसोस इस बात पर है कि आज आईने पाकिस्तान गैर फल है उसको गैर फाल करने में हुक्मरानों के साथ साथ पाकिस्तान के आवाम भी इस जुर्म में बराबर के शरीक हैं। हम उन लोगों को वोट देते हैं उन लोगों को मंतख करते हैं जो कुरान सुन्नत के बुनियादी आलम से भी वाकिफ नहीं अब जद से भी वाकिफ नहीं रसूल सल्ला वसलम के खुद खत्म नबूत के बारे में उन्हें कोई मालूम हासिल नहीं मेरे भाइयों आईने पाकिस्तान एक ऐसा दस्तावेज है जिसको तमाम माए किराम एक इस्लामी दस्तूर एक इस्लामी आईन मानते हैं यही वजह है कि उस एवान में जितने भी गए हैं यहां भी ओलमा कश्मीर फरमाए मोहाना अब्दुल मालिक साहब ये भी उस पार्लियामेंट के हिस्सा रह चुके हैं बड़े बड़े शु मौनकाहमान मौलाना नैतुलरहमान मौलाना अब्दुल रहीम चित्राली और इसी तरह अगर सबका को ले रहे हैं तो उसमें भी मौलाना मुतमूद तक जितने भी बड़े बड़े लमा हैं इन्होंने हलफ उठा उठाते हैं ये और हलफ उठाए हैं कि हम इस आन की पासदारी करेंगे किस वजह से करेंगे इसी वजह से कि ये कुरान और सुन्नत के मुताबिक बनाया गया है जिसमें नबूवत को आनी तहबुज दिया गया है लेकिन उस आइन को उस पर अमल नहीं हो रहा मेरे काबिल एहतराम भाइयों इस वक्त कादियानियों की जो सरगर्मियां हैं मसला उन्होंने यहाँ तक पेश कदमी की जुरात की जसारत की कि क़ुरान मजीद को उनका तर्जुमा उन्होंने तहरीफ के साथ कर दिया और फिर पूरी दुनिया में उसको तकसीम भी कर कर रहे थे और पाकिस्तान के अंदर भी लोगों को इस बुनियाद पर धोखा दे रहे थे कि अगर आपके घर में कोई पुराना पुरानी मजिद है उसे हमारे हवाले कर दें और हम नए पुरानी मजीद आपको दे देंगे सादाला अपने घरों से पुराने पुरानी मजीद उनके हवाले कर दिया करते थे और उन्होंने उनको नए कुरान मजीद देते थे लेकिन आपको पता है कि उसमें कितने तहरीर हो गई थी मसला ने एक मिसाल आपको पेश करता हूँ उन्होंने लिखा है विल आखरती हमू ये लोग आखिरी नबी मऊद पर ईमान लाते हैं और उसमें अपना जो तबलीग है जो मिशन है जो नजरिया है वो उसमें समोदी और अलहमद जब ये बात मुझ तक पहुंची एक मुसलमान ने मुझे भेजा कि आप कौमी असम्बली में क्या कर रहे हैं पाकिस्तान में कादियानी ये, ये करना में अदा कर रहे हैं आप सोए हुए हैं तो ये मसला मैंने उठाया कौमी असम्बली में और उस वक्त जब मैंने यह मसला